हाथी देखता है बंदर का बाल टेढ़ा बन चुका है। हाथी सीधा करता है मगर दोबारा टेढ़ा बन जाता है। अब हाथी सूंड में पानी भरकर बंदर ऊपर चलाता है, बाल सीधा बन जाता है। हाथी जब खुश बन रहा था बाल टेढ़ा बन जाता है। हाथी बंदर उठाकर छत्ते पास जाता है। बहुत समय इंतजार करने बाद शहद का बूंद नहीं गिरता। नाराज हाथी पेड़ हिलाता है। छत्ते में भरा सारा शहद बंदर ऊपर गिरता है। सभी मधुमक्खियां हाथी ऊपर हमला करती हैं। बचकर पानी अंदर छुपता है। नालायक निकलता नहीं। सभी मधुमक्खियां भाग जाती है। अब हाथी कंघी चलाकर बाल सीधा बना रहा था लेकिन कंघी फंस जाती है। मजबूर हाथी बंदर उठाकर लगाता है। चालाक स्याही आकर फंसी कंघी काट जाती है जिससे बंदर का बाल भी कट जाता है।